क्या बोलना चाहते हैं? बोलिए। नहीं हाँ हाँ, मैं जो गले में दर्द था सर, ये जो था ना, मतलब करीब मान लीजिए कि फरवरी में लगना, फरवरी के पहले से ही, यानी कि शुरुआत में यानी कि हुआ था। तो ये गला में दर्द था, बहुत इधर उधर डॉक्टर से दिखा, बेगूसराय तो पूरा हम दिखाया, और उसमें जो है मतलब अनुमान थोड़ा भी मतलब जो है इतना सुधार के वजह नहीं, 2 बार 3 बार 4 बार लास्ट में हम लोग बैठ गए कि हो ऐसे कुछ है। तो आपका मतलब प्रचार में आप गए तो सिरप जो था लड़के के लिए, लेकिन हम लोग अपने मन से यूज करने लगे कि शायद हमको सर्दी की वजह से अंदर कहीं गला जमा हुआ है या कुछ है, उसको यूज करने लगे। तो उसमें हमको जो है पूरा कंट्रोल होने लगा मतलब है, और इतना ही मतलब देखे तो हम आपके पास थोड़ा सा आ गए बस। ये था क्या? यही है। मतलब इसको पीने के बाद बहुत अच्छा महसूस किया? बहुत अच्छा महसूस। जबकि आप बेगूसराय से बहुत से डॉक्टर से दिखाए, फिर भी वह राहत नहीं हुई जो राहत कि आपको ये सीजे स्टोर के कफ सिरप से हुआ। हाँ सही है सर, एकदम हम लोग इतना राहत महसूस किए इससे कि पता नहीं क्या वजह था, वो सब दवाई तो हम लोग के लिए है। तो क्या आपको जो राहत हुई, क्या आप लोगों को बताना चाहेंगे? जी, आपको जो राहत हुई क्या लोगों को आप बताना चाहेंगे? अब सर बताएंगे नहीं, कैसे नहीं बताएंगे। जैसे आपको राहत हुआ वैसे लोगों को भी और राहत हो जाए तो अच्छी बात है ना? सही बात है सर, और लोगों को होना मतलब अगर और कोई किसी को भलाई हो तो अच्छा है ना सर। अब सबको सब दवाई हो सकता है काम नहीं आए, लेकिन मेरे तो सर इससे राहत। जैसे आपने उपयोग किए तो आपके काम आ गया, तो लोग उपयोग करेंगे, लोग को भी काम आएंगे। जी। तो आप तो इसको लिए थे अनमने ढंग से, बात सही गलत? सही है। आपका क्या नाम हुआ? नेहरू पंडित। आप कहाँ से हैं? तुलसी। तुलसी। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।